Good morning, children. How are you all? You know today is which day? Today is Wednesday. Today is Wednesday. And yesterday was? Yesterday was Tuesday. Yesterday was Tuesday. And tomorrow will be? Tomorrow will be? Tell me, tomorrow will be? Thursday. Tomorrow will be Thursday. So today is Wednesday. Today is Wednesday. Today we have science class. Today we have science class. We will study about animals. Animals मतलब जानवर. Some animals live at home. Some animals live in jungle. Today we will study about animals which live in jungle. जो एनिमल्स जंगल में रहते हैं आज अपन उनके बारे में पढ़ेंगे. उन एनिमल्स को क्या बोलते हैं पता है? वाइल्ड एनिमल्स. क्या बोलते हैं? वाइल्ड एनिमल्स. यस, एनिमल्स विच लिव इन जंगल आर कॉल्ड वाइल्ड एनिमल्स. जंगल, बहुत बड़ा जंगल होता है, उसमें खूब सारे एनिमल्स रहते हैं जैसे लायन, टाइगर, एलिफेंट, मंकी, ज़ीब्रा, बेर, और भी बहुत सारे एनिमल्स हैं जो जंगल में रहते हैं. जंगल देखा है आप लोग ने? नहीं देखा? ठीक है, अभी मैं दिखाऊंगी कि जंगल कैसे होता है. वहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी ट्रीज होती हैं, खूब घने जंगल, पेड़ होते हैं, बड़ी बड़ी ट्रीज होती हैं और उन सब के बीच में बहुत सारे एनिमल्स रहते हैं. बहुत सारे एनिमल्स रहते हैं. उन एनिमल्स को अपन क्या बोलते हैं? वाइल्ड एनिमल्स. क्या बोलते हैं? वाइल्ड एनिमल्स. एनिमल्स विच लिव इन जंगल आर कॉल्ड वाइल्ड एनिमल्स. Animals which live in jungle are called wild animals. Okay, children? अब अपन एक एक करके सबकी पिक्चर देखते जाएंगे. आपने देखा है? Have you seen this animal? It is the king of the jungle. ये जंगल का राजा है. देखो ये कितनी जोर से रॉर करता है. हाँ, सबको डर लगता है ना इससे. अब आते हैं. अब ये कौन है? ये अपना नेशनल एनिमल है. नेशनल एनिमल ऑफ इंडिया, टाइगर. ये भी बहुत जोर से रॉर करता है और ये बहुत तेज भी भागता है. ठीक है, टाइगर. ये बेर, टेडी बेर. ये इसको हिंदी में बोलते हैं भालू. मदारी लोग के पास होता है ना, कोई मदारी लोग इसको डांस कराते हैं. टेडी बेर. ये कौन सा है? चीता. ये कितनी तेज भागता है पता है? अपने जब देखता है दूसरे एनिमल को, उसको पकड़ने के लिए इतनी स्पीड से पकड़ता है उसको, बहुत. ये कितने क्यूट डियर. इतने इसके 12 हॉर्न्स हैं. इसको हिंदी में बारहसिंगा भी बोलते हैं. ये भी बहुत तेज स्पीड से भागता है.